बकचोदी मत कर लौड़े। ये क्या बक रहे हो मादरचोद? तेरी माँ की चूत हैं? क्या? ये क्या बक रहे हो मादरचोद? बकचोदी मत कर लौड़े। तेरी माँ की तेरी माँ की तुम दोनों अब जेल में उंगली मारते बैठो, लौड़े को फांसी लगने तक। क्यों रे मादरचोद, यहाँ छुप के हिला रहा है बहनचोद? जरा चेहरा तो दिखाओ। तुम्हें क्या लगा मम्मी पापा की कबड्डी वाले सवाल करके तुम हमसे बच जाओगे? मादरचोद